अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है आपके। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरह जो है वो आप माइक्रोफोन जो है वो हेडसेट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं लैपटॉप में, न्यू लैपटॉप्स में। क्योंकि इसमें आपके पास एक ही जैक होता है जिसमें आप हेडफोन और अपना माइक्रोफोन लगा सकते हैं। एक वक्त में एक चीज़ आप लगा सकते हैं, या हेडफोन या माइक्रोफोन। ठीक है, तो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह आप जो है वो माइक्रोफोन अपना हेडसेट वाला चला सकते हैं। उसके लिए आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली आप एक खोला आपने और साउंड वाले में जाके आप गए साउंड मैनेजर पे। साउंड मैनेजर में आपने यहाँ पे ये बॉक्स आपके पास सामने आ गया। अब ये जो है वो आपके सामने लिखा हुआ है एनालॉग, और ये बटन दिया हुआ है, ठीक है, माइक इन। अब इसमें आपने क्या करना है, सिंपली डबल क्लिक करना है। जब आप डबल क्लिक करेंगे तो ये आपका डायलॉग बॉक्स आ जाएगा और इसमें लिखा हुआ है द करंट कनेक्टेड डिवाइस इज़, अच्छा, विच डिवाइस डिड यू प्लग इन। अब आपने अगर हेडफोन लगाया है, हेडफोन वाली वायर लगाई है, तो आप हेडफोन पे टिक कर देंगे और ओके कर देंगे। और अगर आपने माइक वाली वायर लगाई है तो आप माइक पे टिक करके ओके कर देंगे। और अगर आप चाहते हैं कि जैसे ही आप माइक या हेडफोन लगाएं और ये डायलॉग बॉक्स आपका एनेबल हो जाए या सामने आ जाए, बजाय आपको बार बार यहाँ से जाके ओपन करने के, तो ये आप इस पर क्लिक कर देगा। इसमें लिखा हुआ है इनेबल ऑटो पॉपिंग डायलॉग बॉक्स, यानी कि ऑटो ये पॉपअप हो जाएगा जब भी आप हेडफोन या माइक्रोफोन की पिन को जैक में लगाएंगे। ठीक है, अब आप आराम से अपना माइक्रोफोन या हेडसेट जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये आप इस तरह रिज़ॉल्व कर सकते हैं। एक और चीज़ कि आप जब माइक्रोफोन अपना इस्तेमाल करते हैं तो आपको, जब आप साउंड रिकॉर्ड कर लेते हैं उसके बाद आपको लगता है कि यार ये मैंने साउंड रिकॉर्ड किया, इसमें नॉइज़ बहुत ज़्यादा है, तो उस नॉइज़ को भी ख़त्म करने का एक तरीका है जिसकी हम बात करते हैं अभी। माइक्रोफोन पे आ गए हम। अभी यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट वो है। अगर आपने अपनी आवाज़ सुननी है तो आप लिसन टू दिस डिवाइस कर सकते हैं, अप्लाई कर देंगे तो आपको अपनी जो आवाज़ है वो सुनाई देना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, अभी जैसे ये आवाज़ जो है मेरी बिल्कुल सही है, मैं चेक करता हूँ। अब देखें मैंने यहाँ पे 10 डेसिबल्स पे किया हुआ, अगर मैं इसको कम कर दूँगा तो क्या होगा कि नॉइज़ में जो वॉइस में जो नॉइज़ आ रही है वो कम हो जाएगी। इसको बढ़ाऊँगा मैं तो आपको एक नॉइज़ सुनाई दे रही होगी, सही है। तो इसको आप कम करेंगे तो ये आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाएगी। ठीक है, तो दैट्स इट, आपने सिर्फ ये करना। ये देखें ये नॉइज़ आ गई और इसको आपने मिनिमम पे कर दिया तो नॉइज़ आपकी रिमूव हो गई। एक सिंपल सा चीज़ है ये, कोई साइंस नहीं है इसमें, रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल सा प्रोसीजर है। आई होप आप लोगों के नॉइस रिड्यूस करने का तरीका आ गया होगा और किस तरह जो है वो आप माइक्रोफोन अपना इनेबल करते हैं, एक्सटर्नल माइक्रोफोन
लैपटॉप्स में जो न्यूली होते हैं, जिसमें आपको सिर्फ एक जैक दिख रहा होता है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को। थैंक यू वेरी मच।